हेलो एवरीवन। हमारा आज का टॉपिक है व्हेन यू आर ओल्ड। और ये हमारी सेकेंड ईयर की जो पोइट्री की बुक्स है वहाँ से लिया गया है। एंड दिस पोएम इज़ रिटन बाय W.B. Yeats, who was born on 13th June 1865 and died in 28 January 1939. He was an Irish poet, dramatist, prose writer, and one of the foremost figures of 20th century literature. जो हमारी प्रेजेंट पोएम है व्हेन यू आर ओल्ड कि जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, इट वॉज पब्लिश्ड इन 1893 एंड इज़ वन ऑफ द फेमस लव पोएम। दिस इज 12 लाइन्स पोएम्स डिवाइडेड इनटू 3 क्वार्टरेंस की 12 लाइन्स की ये पोएम है जिसको 3 क्वार्टरेंस में बांटा गया है। थीम ऑफ दिस पोएम इज़ लव, ब्यूटी एंड एजिंग। इस पोएम का जो थीम है वो है लव, ब्यूटी एंड एजिंग। कि यहाँ पर ये जो हमारी पोइट है यहाँ पर जो W.B. Yeats जो कवि हैं, ही एक्सप्रेसेस हिज सिंसियर लव टुवर्ड्स हिज बिलवेड हुज नेम इज़ मॉड गॉन। तो यहाँ पर मॉड गॉन जो है उनकी प्रेमिका है और वो उनको एक तरह से अपने प्यार को एक्सप्रेस करना चाहते हैं कि मैं जो है कि जब तुम व्हेन यू आर ओल्ड, जब तुम बूढ़ी हो जाओगी उस वक्त भी तुम्हें याद आएगा कि किस तरह से कहीं कोई एक प्रेमी था हु लव्ड योर पिलग्रिम सोल, जो कहीं ना कहीं तुम्हारे अंदर की आत्मा को, ना कि तुम्हारी फिजिकल ब्यूटी को बल्कि तुम्हारे आत्मा को प्यार करता था। व्हेन यू आर ओल्ड एंड ग्रे एंड फुल ऑफ स्लीप एंड नोडिंग बाय द फायर, टेक डाउन दिस बुक एंड स्लोली रीड एंड ड्रीम ऑफ द सॉफ्ट लुक your eyes had once, and of their shadows deep. When you are old, the poet tells his beloved that one day when she will become old, कि एक दिन जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, your hair will turn grey, जब तुम्हारे बाल सफ़ेद हो जाएंगे, and nodding by the fire, and when you will feel sleepy and tired all the time, and when nodding by the fire, and when you will sit near the fire and nodding drowsily, take down this book. अब यहाँ पर ये जो बुक है, this is the book of poetry which was written by the poet. Take down this book, then take down my book. तब तुम मेरी ये किताब उठाना, and slowly read, and start to read it slowly. धीरे से इसको पढ़नी शुरू करना, and dream of the soft look your eyes had once, and of their shadows deep. And then you should read the poems in this book and think deeply about your looks, और अपनी लुक्स के बारे में, अपनी ब्यूटी के बारे में गहराई से सोचना। और तब जो तुम्हारी यू ड्रीम ऑफ द सॉफ्ट लुक योर आइज हैड वंस, कि हाउ ब्यूटीफुल यू वर इन यंग एज, कि तुम कितनी सुंदर थी, एंड ऑफ देयर शैडोज डीप। और फिर यू विल रिमेंबर द ब्यूटी ऑफ योर आइज एंड वर वंस, कि हाउ डीप एंड डार्क दे वर, कि कितनी गहरी और काली तुम्हारी आँखें थी। How many loved your moments of glad grace and loved your beauty with love, false or true, but one man loved the pilgrim soul in you and loved the sorrows of your changing face. How many loved your moments of glad grace. और यहाँ पर तुम फिर से याद करना और तुम्हें यू विल रियलाइज द ट्रू क्वालिटी ऑफ हर वेरियस लवर्स। और व्हेन यू विल बी ओल्ड, जब तुम बूढ़ी होगी तो जो तुम्हारे लवर्स की जो ट्रू क्वालिटी थी, कि तुम ये जान पाओगी हाउ मैनी लव्ड योर मोमेंट्स ऑफ ग्लैड ग्रेस, कि हाउ मैनी ट्रू लवर ऑफ योर्स, कि तुम्हारे सच्चे प्रेमी कितने थे, एंड लव्ड योर ब्यूटी, कि हाउ लव्ड योर ब्यूटी विद लव फॉल्स और ट्रू, कि हाउ मैनी ऑफ देम आर फॉल्स और हाउ मैनी ऑफ देम आर ट्रू, बट वन मैन। अब यहाँ पर जो पोइट जो हैं W.B. Yeats, वो एक तरह से एक्सप्रेस करते हैं कि ही वॉज द वन मैन हु लव्ड द पिलग्रिम सोल इन हिज बिलवेड, कि जो अपनी जो उसकी प्रेमिका थी
वो उसको फिजिकल ब्यूटी को नहीं प्यार करता था, बल्कि वो कहीं ना कहीं लव्ड द पिलग्रिम सोल इन यू, कि ही लव्ड योर पिलग्रिम सोल, कि वो तुम्हारी आत्मा को प्यार करता था, एंड लव्ड द सोरोज ऑफ योर चेंजिंग फेस, एंड ही लव्ड नॉट ओनली द मोमेंट्स ऑफ हर ग्लैड ग्रेस, बट आल्सो द सोरोज ऑफ हर चेंजिंग फेस, हर चेंजिंग फेस यानी कि सोरोज ऑफ हर बिलवड्स चेंजिंग फेस। तो पोएट जो है, ही मीन्स टू से दैट हिज लव फॉर हिज बिलवड वॉज ट्रू एंड कॉन्स्टेंट, ही लव्ड हर सोल इरिस्पेक्टिव ऑफ हर एज एंड लुक्स, कि कहीं ना कहीं जो बाकी जो प्रेमी थे, जो दूसरे जो प्रेमी रहे थे, वो कहीं ना कहीं शायद उसकी फिजिकल ब्यूटी को प्यार करते थे, लेकिन जो पोइट जो है वो जब प्रेमिका जब बूढ़ी हो जाएगी और जब वो याद करेगी कि हु वर हिज ट्रू लवर, तो वहाँ पर शायद उसको ये एहसास हो, शायद उसको ये याद आ जाए कि देयर वॉज ओनली वन लवर हु लव्ड द पिलग्रिम सोल इन हर, कि सिर्फ एक ही प्रेमी था जो उससे सच्चा प्यार करता था। एंड बेंडिंग डाउन beside the glowing bars, murmur a little sadly how love fled and paced upon the mountains overhead and hid his face amid a crowd of stars। अब यहाँ पर फिर से पोइट जो है, एंड बेंडिंग डाउन बिसाइड द ग्लोइंग बार्स, कि व्हेन यू विल बी ओल्ड, कि जब तुम बूढ़ी हो जाओगी, और जब व्हेन ही विल तुम्हारे पास कोई भी नहीं होगा, एंड बेंडिंग डाउन बिसाइड द ग्लोइंग बार, और जब व्हेन यू विल सिट बिसाइड द हर्ट, कि जब तुम ग्लोइंग बार्स के पास जब बैठी होगी, एंड फील सेड फॉर द पोइट हुज लव शी हैड नॉट एक्सेप्टेड, और तब तुम एक तरह से एक सैडनेस फील करोगी कि उस प्रेमी के प्यार को जिसको तुमने ठुकरा दिया। मरमर अ लिटल सैडली हाउ लव फ्लैड, और तब तुम्हें एहसास होगा, तब तुम एकदम से तुम्हें याद आएगा कि वेयर आर द लवर्स, कि वो प्रेमी कहाँ है, कि हाउ लव फ्लैड, कि हाउ लव फ्लैड, कि वो प्यार जो कभी किसी टाइम में जब तुम जवान थे, जब तुम्हें जो प्रेमी तुम्हें चाहते थे, वेयर दे आर, वो कहाँ हैं, एंड पेस्ट अपॉन द माउंटेन्स ओवर हेड, और तब तुम्हें एहसास होगा कि किस तरह से सारे के सारे वो जो फॉल्स लवर थे, दे ऑल फ्लैड अवे, वो सारे के सारे गायब हो गए। दे पेस्ट अपॉन एंड माउंटेन्स ओवर हेड, और वो कहीं ना कहीं पेस्ट अपॉन द माउंटेन्स ओवर हेड एंड हिडन इट सेल्फ इन ए क्राउड ऑफ स्टार्स, और किस तरह से उन सभी ने अपने आप को तारों के पीछे छिपा लिया, एंड हिड हिज फेस अमिड ए क्राउड ऑफ स्टार्स, कि द माउंटेन्स, अब यहाँ पर ये जो माउंटेन्स और जो स्टार्स जो हैं, they are the symbol of other pleasures and beauties that those false lovers had found for themselves, कि जो नकली जो झूठे थे, कि ये यहाँ पर ये एक तरह से सिंबल्स हैं जो अदर यानी कि जो फिजिकल ब्यूटी है, यानी कि वो जो नकली लवर थे, जो झूठे प्रेमी थे, क्योंकि वो जब वो सुंदर थी वो तब उससे प्यार करते थे, लेकिन अब एट प्रेजेंट नाउ शी इज़ ओल्ड, अब वो बूढ़ी हो चुकी है, एंड नाउ शी इज़ नो मोर ब्यूटीफुल, आज वो इतनी सुंदर भी नहीं है, दैट्स वाई दे आल फ्लैड अवे, इसलिए वो सारे के सारे चले गए, इसलिए वो सारे के सारे कहीं ना कहीं छिप गए। तो यहाँ पर प्रेमी जो है वो ये कहना चाहता है कि देर वॉज ओनली वन लवर हु रियली लव्ड हर, नॉट हर ब्यूटी, हु रियली लव्ड हर पिलग्रिम सोल, दैट्स ऑल।